अंजुमन इंतज़ामिया मस्जिद वाराणसी के जारी करदा एक नोट में यह कहा गया है कि हमारा हमेशा से यही ख्याल रहा है कि किसी भी मज़हब के देवताओं या अज़ीम शान शख्सियत के खिलाफ कोई तबसरा नहीं किया जाना चाहिए उसी तरह हम ये भी चाहते हैं कि हमारे बुजुर्गों अम्बिया या नबी की शान में कोई भी गुस्ताखाना बातें ना करे मैं मुफ्ती शहर बनारस शाही जामा मस्जिदी बनारस मैं अपने तमाम बरदरान इस्लाम से इस वक्त मुखातिब हूँ और सबसे पहले मैं इस बात का दुख का इज़हार कर रहा हूँ कि पैगम्बर इस्लाम हज़रत महमदर रसोल्ला सल्लल्लाहु अल्लाह तम की शान में फ़्रांस के अंदर वहाँ के सदर की जानब से जो गुस्ताखी की गई है तो मैंने पहले भी मज़म्मत की है और अब भी करता हूँ और पूरी दुनिया उसकी मज़म्मत कर रही है और यह काम ही ऐसा है कि न सिर्फ़ ये कि मज़म्मत की जाए बल्कि ऐसा करने वालों के खिलाफ वहाँ की हुकूमतों को चाहिए वहाँ के जो कोर्ट के जुडिशरी के जो लोग हैं उनकी ज़िम्मेदारी बनती कि ऐसा करने वालों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाए तो ये तो एक है उसके साथ साथ जो चीज़ यह भी है कि इस्लाम के अंदर आ, इस तरह के हालात में गम गुस्सा के इजहार का एक तरीक़ा है और हमें ग़म और गुस्सा तो है और होना भी चाहिए लेकिन ग़म और गुस्से के ज़ाहिर करने का जो तरीक़ा इस्लाम ने बताया तो हमें उस तरीक़े को भी फॉलो करना चाहिए हमें इस तरह के ग़म और गुस्से के मौक़े पर ऐसा कोई क़दम नहीं उठाना चाहिए जिसकी वजह से इस्लाम की किसी तालीम के ऊपर बुरा असर पड़ता हो और इस्लाम के तल्लक से लोग ग़लत चीज़ें महसूस करते हों कि इस्लाम इस तरीके की ऐसी तालीम देता है तो हमें ऐसे मौके पर भी इस्लामी तालीमात के दायरे में रहना चाहिए मेरा इशारा उन बातों की तरफ है जैसा कि आजकल महसूस हुआ और कुछ चीज़ें सामने आई कि सोशल मीडिया पर हमारे बरादरानी इस्लाम में ऐसे कुछ चीज़ें कमेंट कमेंट कर पोस्ट करनी शुरू दी और ऐसे ऐसे कमेंट आ रहे हैं जो इस्लामी तलीम के अतबार से मुनासिब नहीं है हमें मालूम है कि यह सारे कमेंट्स और इस तरीके की पोस्ट जो आ रही है वो मजहबी जज्बात को जब भी ठेस पहुँचेगी किसी को चाहे किसी भी मज़हब का मानने वाला हो तो उसकी तरफ से रिएक्शन के तौर पर इस तरीके के हालात सामने आएंगे मामला सिर्फ मुस्लिम का ही नहीं गैर मुस्लिम में भी नॉन मुस्लिम में भी अगर उनके मजहब के किसी रहनुमा या उनकी मजहब की तालीम या उनकी मजहब के खिलाफ किसी तरीके का कोई बेहुदा हरकत करेगा तो उसको गुस्सा आना ही आना है तो इस मौके पर जो कमेंट्स और जो पोस्ट आ रही है वो उसी गुस्से का असर है फ्रांस में हमारे नबी के खिलाफ बहुत सारी गुस्ताखाना बातें की गई जो इंतहाई काबिल मजम्मत है फ्रांस के सदर ने मजम्मत करने के बजाय इसकी हिमायत की अफसोस के हमारी हुकूमत ने हमारे जज्बात पर मरहम डालने के बजाय फ्रांस के सदर की हिमायत करके हमारे जज्बात की कदर नहीं की फ्रांस के सदर ने जो किया सो उसका गुस्सा तो था ही लोगों को खुद इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से भी कुछ हालात इस तरीक़े के आए ऐसे कमेंट्स हुए जिसकी वजह से लोगों को और नाराज़गी का सामना करना पड़ा और गुस्से के अंदर लोग मुबला हुए इंडियन गवर्नमेंट से भी हम गुजारिश करेंगे कि पहले तो जो उनकी तरफ से जो बात सामने आई फ्रांस के हुकूमत के ताल्लुक़ से तो उससे भी हमारे मजहबी जज्बात को ठेस पहुँची हम तकलीफ़ का इजहार करते हुए हम उस गवर्नमेंट से भी हम मुतालबा करते हैं कि अपने इस रवैये पर अपने इस काम पर का नज़र षानी करें पुनर्विचार करें और हमारे मजहबी जज्बात को ठेस जो पहुँची उस तल्लुक से वो गौर करें दूसरा मुतालबा हमारा इस इंडियन गवर्नमेंट से भी यही है कि फ्रांस के ताल्लुक से जो कानूनी कार्रवाई मुमकिन हो तो उसको अमल में लाया जाए उससे जो सफ़ारतील्लुक़त हैं मन किए जाएँ जो उनकी मसनूआत हैं उनकी जो चीज़ें हैं तो उनकी दरामद का इम्पोट का सिलसिला इस पर रोक लगाई जाए ये हमारे जायज़ मुतालबात हैं और तमाम ही मजहब के लोगों को इस तरीक़े का मुतालबा करने का हक़ बनता है अगर उनकी मजहबी किसी रहनुमा मज़हब के ख़िलाफ़ किसी तरीके की कमेंट्स कहीं से भी आती है तो जैसे सब लोगों को हक है मुझे भी हक है कि हम मजहबी इस्लाम की तरफ से हम एक मुतालबा करें और हम ही किया इस वाक़े ने हिंदुस्तान इस हमारे भारत के जितने नॉन मुस्लिम्स हैं उनमें बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस चीज़ को नापसंद किया है और वो भी इस बात का मुतालबा कर रहे हैं कि ऐसा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए तो ये ऐसे लोग हैं ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ही ऐसी निराली थी कि हर मज़हब और हर तबके के लोग उनको अपना समझते हैं उनका आदर करते हैं सम्मान करते हैं तो अब अगर कोई आदमी चाहे कोई भी हो पढ़ा लिखा हो बेपढ़ा लिखा हो बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा आदमी भी अगर हमारे नबी की शान में मामूली तरीके की गुस्ताखी और बेबुदगी भी करता है तो अपने दिमागी दिवालियापन का वो सबूत देता है और एक बात का सबूत देता है कि वो दिमागी तौर तो पर तो वो पागल हो गया है तो आप देख रहे हैं कि सारी दुनिया में उसकी कैसी हो रही है हम फ्रांस की मजमून सरगर्मी से सख्त रंजीदा हैं और ये काबिल बर्दाश्त नहीं है लेकिन इसकी आड़ में खलल फैलाना मुनासिब नहीं है हंगामा करना हजरत मोहम्मद साहब की तरबियत के खिलाफ है हम अपने भाइयों से अपील करना चाहते हैं कि वो जज्बात पर काबू पाकर अमन कायम रखें हम जहां अपने तमाम बरदरान इस्लाम को ये पाबंद करेंगे अपील करेंगे कि इस तरह के मौके पर ऐसा कोई कमेंट्स ना करें जो इस्लामी तालीम के खिलाफ हो और इससे इस्लाम की बदनामी होती हो सबरा सुकून के साथ हम जायज़ तरीके से उसके खिलाफ हम गुस्से का इजहार करें और जिन लोगों ने भी नबी पाक शान में गुस्ताखी की है तो उनके खिलाफ हम जायज़ तरीके से कार्रवाई का मुतालबा करें और कोई ऐसा काम ना करें जो अमन वमान को नुकसान पहुँचाने वाला हो और इस्लामी तलीम के भी ख़िलाफ़ हो तो आखिर में एक बार फिर अपने तमाम बरदरान इस्लाम से यही गुजारिश करूँगा कि सब्र जब से जायज़ तरीके से अपने मुतालबात का सिलसिला जारी रखें लेकिन ऐसी कोई भी कमेंट्स ना करें जो किसी ऐसी इस्लाम की तालीम के ख़िलाफ़ हो और उसकी वजह से कुछ गलत मैसेज जाता हो अमन अमान के अंदर उसमें कोई खलल पड़ता हो तो हम गुजारिश करेंगे कि इस ताल्लुक से भी थोड़ा सूझबूझ से काम लिया जाए और जज्बात में आकर होश होने से बचने की कोशिश की जाए वरना बजाय फ़ायदे के इस तरह के हरकतों से नुकसान होता है हमें उम्मीद है कि इन बातों पर गौर किया जाएगा और उस पर हमल करने की कोशिश की जाएगी असलवर वर्कू